जैसे यहाँ पे मैंने लिखा माई नेम इज़, तो ये जो यहाँ पे जैसे मैंने वर्ड लिखा, वर्ड लिखते ही कर्सर जो है ऑटोमेटिकली मूव हो जा रहा है। जैसे एक लेटर लिखा, कुछ भी लिखा तो कर्सर ऑटोमेटिकली मूव हो जा रहा है। वही चीज़ सेम जो कंप्यूटर के डॉक्यूमेंट में होता है कि कोई भी अल्फ़ाबेट जब लिखते हैं तो वो कर्सर ऑटोमेटिकली नेक्स्ट जगह पे मूव हो जाता है, और स्पेस करेंगे तो फिर वो मूव हो जाता है। इस तरीके से ही कर्सर जो है मूव करता रहता है और उनके लेटर्स लिखे जाते हैं। इस तरीके से जैसे जैसे टाइप होता है, कर्सर जहाँ पे है यहाँ लिखा गया, लिखने के बाद जस्ट तुरंत वो मूव कर जाता है। और जब हम एक वर्ड के बाद स्पेस देते हैं, स्पेस दे के फिर दूसरा वर्ड लिखा जाता है। तो ये ब्रेलर के थ्रू जो हमने लिखा है उससे बच्चों को बहुत इजीली वो समझ पाते कि हमारा जो कंप्यूटर के पेपर में डॉक्यूमेंट में जो लिखा है वो किस तरीके से लिखा जा रहा है। थैंक यू। Break Free Solutions, brought to you by Project Discovery, supported by Enable India and Google.